आज मैं ये रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने के लिए ये मैं हल्दी का हमारा जो पुरानी खांसी और जो कफ जमा हुआ रहता है ये निकाल के बाहर कर देता है। बहुत ही लाभदायक है ये हमारी खांसी और कफ में, और ये इम्यूनिटी बूस्टर भी है। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं आपको इसकी विधि बताती हूँ कि हमें किस तरीके से ये मिल्क बनाना है। तो देखिए यहाँ पे मैंने ये 1 गिलास ये दूध लिया है और ये 1 टीस्पून मैंने ये हल्दी ली है, टर्मरिक पाउडर लिया है। चलिए अब स्टार्ट करते हैं। ये गैस ऑन करके मैंने इसमें ये छोटा सा पतीला चढ़ा दिया है और उसमें अब हम देखिए अब हम इसमें ये हल्दी पाउडर इसमें ऐड कर लेंगे। और ये जो लहसुन है इसे हमें थोड़ा सा क्रश कर लेना है, बस इन्हें हल्का सा क्रश कर लेंगे। तो देखिए इसे मैंने हल्का सा क्रश कर लिया है और इसे लेके हम ये दूध में डाल देंगे। ये हमारे लहसुन जो है हमारे जोड़ों के दर्द के लिए भी बहुत फायदेमंद है। इसे हम थोड़ा सा हिला लेंगे। गैस को मैंने यहाँ पे थोड़ा सा स्टार्टिंग में फुल फ्लेम रखा है और ये जब बॉईल होने लगे तब हम इसे लो फ्लेम कर देंगे। एटलीस्ट इसे हमें 10 मिनट तक ज़रूर पका लेना है ताकि ये जो लहसुन का सारा अर्क उसमें दूध में चला जाए। हम गैस को लो फ्लेम कर देंगे और इसे 10 मिनट तक पका लिया है। और अब हम इसे ग्लास में ट्रांसफर कर लेंगे। इसे में छानने की ज़रूरत नहीं है और लहसुन भी हम इसे खा सकते हैं। तो देखिए ये हल्दी वाला मिल्क जो है ये तैयार हो गया है और ये बहुत ही लाभदायक है। ये आपकी कफ खांसी हर चीज़ के लिए काफ़ी, इस समय तो बीमारी से बचने के लिए ये बहुत ही कारगर है। तो इसे आप सुबह और रात में सोने के पहले इसे ले सकते हैं। तो अगर आपको मेरी ये विधि पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और शेयर करिए। तो फिर मिलेंगे एक नई सुबह एक नई शुरुआत के साथ। टेक केयर।